अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मोबाइल रिपेयरिंग सीखने के लिए हमारा चैनल सुभान अल्लाह मोबाइल ऐप सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए उस्ताद जाहिद हुसैन आरआई की लेटेस्ट वीडियो रिपेयरिंग देखने के लिए। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों आज हम आपके लिए मॉडल लेके आए हुए हैं मॉडल आईटेल का, आईटेल म्यूजिक 400। तो इससे प्रॉब्लम क्या है कि इसका जो मेमोरी कार्ड है वो वर्क नहीं कर रहा। तो अब देख सकते हैं इसकी ये जैकेट टूटी हुई है और एक पॉइंट भी जो है वो डैमेज है। तो आपने इस जैकेट को किस तरह से रिप्लेस करना है मैं आपको इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप जो है वो समझाऊंगा, और वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि आपको अच्छे से पता चल सके कि आपने फ़ोन की जैकेट को किस तरह से रिप्लेस करना है। क्यों मोबाइल है, चाइना का कोई भी मोबाइल हो, आईटेल है, तो आपने इसे कैसे ओपन करना है। इसका वैसे मॉडल है IT5092। तो मैं फ़ोन को फटाफट से ओपन कर लेता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये फ्रेंड्स हमने इसे जो है ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद अभी हम इसका मदरबोर्ड यहाँ से बाहर निकालेंगे, और बाहर निकालने के बाद अभी फ्रेंड्स हमें क्या करना है, इसके लिए हमें जो है वो हमें पहली वाली जो जैकेट है इससे रिमूव कर लेना है। तो इससे हमने हीट अप कर लेना अच्छे से ताकि हम इस जैकेट को निकाल सकें बाहर। जैसे हमने सबसे पहले इसका जो कीपैड है हमने इसका जो पत्ता है ये वाला हमने इसे निकाल लेना ताकि ये ख़राब ना हो जाए इस हीट की वजह से। तो ये हमने निकाल लिया है, इसे हम निकाल लेना है साइड से, और फिर दोबारा से हमने इसे जो है हीट अप कर देना है। तो ये फ्रेंड हमने इसे यहाँ से उतार लिया, और अभी उतारने के बाद जो है हमने
को अच्छे से क्लीन कर लेना है। और ये हमने जो पहले इसकी उतार ली यहाँ से जो स्लाइड वो है, और ये हमारे पास बिल्कुल न्यू इसी तरह की जैकेट है, जो सेम जैकेट है इसकी। हमने इसे यहाँ पे लगाना है। तो अभी हमें इनको निकाल देते हैं, इनको साइड पे कर लेते हैं। और अभी इसे लगाने के लिए हमें जो है यहाँ पे हम जो है काविया की जो है ज़रूरत है, तो हम इसे के साथ जो है काविया उसे लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स हमने क्या करना है, पॉइंट को अच्छे से सोल्ड कर लेना है। और सोल्ड करने के बाद फ्रेंड्स हम इस थ्रेड को यहाँ पे लगा लेते हैं। मैं दोबारा से आपको इसे थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ। तो ये करके हमने सारे पॉइंट जो है इसके उनको अच्छे से सोल्ड कर लेना है। हमारे पॉइंट सोल्ड हो गए। तो इसके बाद अभी हमने क्या करना है कि इसके जो चार कोनों के पॉइंट हैं हमने इनको भी अच्छे से सोल्ड कर लेना है। तो ये फाइनली हमारी जो जैकेट है यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से फिक्स हो गई है, आप भाई देख सकते हैं। तो अभी हमने इस पर मेमोरी कार्ड लगा के चेक कर लेना है। तो आप देख सकते हैं जिस तरह कंपनी की फिटिंग है अल्हम्दुलिल्लाह, सेम उसी तरह हमने इसे यहाँ पे लगा लिया है। और जो पहले हमारी ख़राब थी जैकेट वो ये है। तो अभी हम इसे बंद कर लेते हैं सेम उसी तरह से, इस तरह से हमने फ़ोन को ओपन किया था। तो इसे कर लेते हैं ऑन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये हमारा आ गया मेमोरी कार्ड। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो फ़ोन है वो बिल्कुल सक्सेसफुल हो गया।
यानी हमारा जो मेमोरी कार्ड का फॉल्ट था वो हमने चेंज किया, उसे रिप्लेस किया तो वो क्लियर हो गया। अभी मैं इस पर कोई चीज़ प्ले कर लेता हूँ ताकि आप भाइयों को भी पता चल सके कि इसका जो तो आप देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो मसला था वो बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गया। तो जिन भाइयों को हमारी ये वीडियो अच्छी लगे वो हमारा चैनल सुभान अल्लाह मोबाइल ऐप सब्सक्राइब करना ना भूलें, और जब तक नई वीडियो नहीं आती तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। मैं ज़ाहिर हुसैन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।